का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है मेरे इस पल्सर 150 बाइक के ऊपर। हेलो गाइस, वेलकम टू एसीएस हब्स। एसीएस हब्स में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो गाइस, कुछ दिनों से मैं नोटिस कर रहा हूँ कि मेरा ये जो चेन पॉकेट है इसके अंदर से कुछ नॉइस आ रहा है। तो ये नॉइस मैं अभी आपको सबसे पहले सुना लेता हूँ। ये जो नॉइस आ रहा है ये आ रहा है ये जो फ्रंट स्पॉकेट है इसकी वजह से। तो ये हमारा जो फ्रंट स्पॉकेट है ये पूरी तरह से बैंड हो चुका है, तो इसे चेंज करना है, नहीं तो ये जो नॉइस है ये बंद नहीं हो पाएगा। तो गाइस, फ्रंट स्पॉकेट को निकालने के लिए हमें निकालना है ये जो गियर है इसको और ऊपर का ये जो कवर है इसको। तो गियर निकालने के बाद निकालना है ये जो कवर, ये जो दोनों नट है इसकी मदद से ये जो कवर है ये लगा रहा है। तो गाइस, आप देख सकते हैं कि ये जो चेन पॉकेट है ये पूरी तरह से एकदम पतला हो चुका है। इसका जो टीथ है ये पूरी तरह से एकदम पतला हो चुका है, तो इसकी वजह से ये जो नॉइस है ये आ रहा है। मैंने बैक का भी जो स्पॉकेट है वो भी मैंने देखा है, तो वो थोड़ा सा ठीक है, इससे बहुत अच्छा है। तो इसकी वजह से मैं ये जो सिर्फ ये फ्रंट का जो स्पॉकेट है यही मैं चेंज करने वाला हूँ। तो इसे निकालने के लिए ये जो दोनों नट है इसे निकालना है। तो गाइस, ये है हमारा पुराना वाला स्पॉकेट और ये है हमारा नया वाला स्पॉकेट। तो दोनों स्पॉकेट का हालत देख सकते हैं। ये जो टीथ है ये कितना ज़्यादा अच्छा है और ये पूरी तरह से पतला हो चुका है और थोड़ा सा बैंड भी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये नया वाला स्पॉकेट जो है ये बहुत अच्छा है, पर गाइस ये थोड़ा सा छोटा है क्योंकि मैंने मार्केट में ढूंढा पर इससे बड़ा वाला मुझे मिला नहीं। पर ये भी काम चल जाएगा, उन्होंने यही कहा है कि इससे भी काम चल जाएगा। इसे लगा के देखेंगे कि इसका परफॉर्मेंस कैसा आता है। कोई भी प्रॉब्लम होगा तो उन भैया ने कहा है कि इसे चेंज करके देंगे और ये वाला ऐसा ही एज इट इज ला के देंगे। उस भाई के भरोसे के ऊपर ही मैं ये जो स्पॉकेट है ये लगा रहा हूँ और ये अगर अच्छा चलता है तो इसे ही रख देंगे और नहीं तो इसको चेंज करके नया वाला दूसरा लगाएंगे। अभी गाइस क्या करेंगे कि ये जो गियर है इसे मैं लगा के देखूंगा कि ये जो नॉइस है ये कम हुआ या फिर वैसा ही नॉइस जो है वो आ रहा है। तो गाइस, हमारा जो काम है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मैं बाइक चला के देखूंगा कि चलाने में इस पे कोई भी इशू आ रहा है या फिर नॉर्मली जो बाइक चल रहा था वैसे ही चल रहा है। तो चलिए गाइस, इसे राइड करके देखते हैं कि बाइक कैसे चल रहा है। गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो का एक लाइक दीजिएगा, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गाइस, कोई भी क्वेरीज है आप लोग प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। तो गाइस, आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।